Suppose instead of this, I say, while this while statement, do you understand? What am I doing? I am reading a character, converting it into a numerical value because this is integer, and I am assigning it to s I, which is I equal to 0. So initially s 0 will get this value. Since this expression has a value which is assigned, the value of this total thing itself will be the ASCII code of whatever character I have read. That will get compared with capital X. If that is not equal to capital X, this condition is true. If I is less than 100, this condition is true. I will come down. Inside, what will I be doing? I will actually be saying just I equal to I plus 1. Right? Should I go back again? So notice that earlier I was reading the character inside the loop, assigning it to SI and increasing SI, increasing R. Here I am reading it in the while condition itself, assigning it to SI, both the jobs are done. I am actually cheating the while statement. While statement mein condition likhi jati. Condition ke naam pe mein assignment statement likh raha hun. That is permitted. It is perfectly valid. Because the condition is still there. Namely, is all of this not equal to capital X? What is all of this? All of this is what was the value which was assigned in the expression. So if that value is not equal to X, the condition is true. Abhi, instead of doing I equal to I plus 1 here, suppose I put I plus plus. I plus plus is called post increment. Post increment ka matlab hota hai, pehle jo current value I ki hai, wo use kar lo. Wo use karke jo pura statement hai, execute karo. Aur wo statement execute hote hote, jab aage kuch karne jaoge, uske pehle I ki value increase karo. So first use the current value of I, do the entire statement, and when you finish executing that statement, before going to the next statement, change I to I plus. So notice that here the value that will be actually used will be 0 only. Shuru mein 0 hi value hai. I plus plus bhi likha to I equal to 0 hai us samay. 0 value yahan use ho jayegi. Kya ye statement khatam hua? Nahi. Abhi ye assign karna hai, ye assign ho gaya. Not equal to x compare karna hai, wo bhi ho gaya, and likha hai, uske aage fir I less than 100 check karna. Is samay kaun si value I ki check hogi jo original hai wo. Abhi tak I ki value badli nahi hai. Halanki humne I plus plus likha hai, is pure execution mein I will remain 0. Only when I completely evaluate this condition and find out it is true or false. If it is true, I have to go inside the loop. If it is false, I have to get out. But the moment this condition is evaluated, before doing anything, I will be now increased. That is why it is called post-increment operator. So it is incremented post everything else that you have done. Jo bhi kaam karna hai, khatam karne ke baad, I ki value bada ke aage jao. Aisa uska matlab. So isliye, aisa likhne ke baad, mujhe I equal to I plus 1 likhne ki jarurat nahi. Ek iteration mein sabka sab padh ke ho jaye. यहां SI माइनस 1 क्यों लिखा? मान लीजिए मैं I इक्वल टू 0 आया, वैल्यू पढ़ ली, ये कंडीशन सही है, अंदर गया मैं, अब मुझे छापना है, लेकिन I की वैल्यू तो 1 हो गई है, I प्लस प्लस लिखा था, जब मैं यहां आऊंगा तो I की वैल्यू 1 हो जाएगी, अब S1 तो छापना नहीं है, S1 तो पढ़ाएंगे, मैंने S0 पढ़ा है, तो इसलिए यहां I माइनस 1, अगर ये नहीं चाहते हैं आप तो ऐसा कर सकते हैं, इसको अलग से लिख सकते हैं, यहां पे खाली सेमीकोलन डाल दीजिए. व्हाइल कंडीशन सेमीकोलन क्या मतलब हुआ? वो इटरेशन की बॉडी कुछ नहीं है, देयर इज नो बॉडी. द इटरेशन इटसेल्फ कंटेन्स इंस्ट्रक्शंस टू डू समथिंग. व्हाट आर यू डूइंग इन दिस कंडीशन? यू आर रीडिंग अ कैरेक्टर, असाइनिंग इट टू एसआई, इंक्रीमेंटिंग. कीप डूइंग इट टिल यू गेट दिस. सो दैट मींस व्हेन दिस इटरेशन कंप्लीट्स,
It is not a single statement. It will execute 20 times if you type 20 characters. When you come here, all characters have been read up to x. Now, whatever is the value of I is the value of n char. You can assign it. And now, if you want, you can run a for loop. Is that okay? So you have come out of this iteration has read the entire array, now you are putting, you are printing it out. Earlier I was trying to print inside the same iteration, now I am printing it outside. Ye jo chote chote program mein chala ke dekhe aap chalta hai ki nahi. Ab iska ek step aage jate hain. Abhi tak hum log character ke ASCII values pad rahe the. Ab hum characters ke sath hi character array mein hi character rakhna chahte. एक स्ट्रिंग है इंडिया, एक वर्ड आई एन डी आई, कितने कैरेक्टर्स है इसमें? पांच. अब या तो मैं एक्स वन एक्स टू एक्स थ्री एक्स फोर एक्स फाइव ऐसे पांच वेरिएबल लगाऊं कैरेक्टर टाइप के और एक एक में एक एक कैरेक्टर डालूं, उसमें कोई मतलब नहीं है क्योंकि कोई शब्द लंबा भी हो सकता है छोटा भी हो सकता है. तो इसके लिए कैर एरे यूज की जाती है. तो हम लोग अगर ऐसा लिख दें यहां पे कैर से सम वर्ड, अब इसका साइज कितना होगा? फिर से वही सवाल. मैं अगर पांच लिखूंगा तो कितने कैरेक्टर्स आ सकते हैं उसमें? पांच. दस लिखूंगा तो दस, पचास लिखूंगा तो पचास. तो जनरली एक जो वर्ड होता है वो एक लाइन से ज्यादा लंबा नहीं होता, इसलिए हम इसको बोल देते हैं वर्ड 80. अब ये वर्ड 80 में हमें लिखना है ये कैरेक्टर्स, तो हम उसी तरह से इटरेशन करके वर्ड में रखते थे. हम ASCII वैल्यू पहले कैप्चर कर सकते करते थे, तो वर्ड आई में अब कैरेक्टर डाल देंगे तो कैरेक्टर भी आ जाएंगे उतने. लेकिन अब बाद में हमें पता कैसे चलेगा कि इस वर्ड में कितने अक्षर लिखे हैं? भाई कभी हम इंडिया लिखेंगे, कभी हम लिखेंगे हाउ, कभी हम लिखेंगे यू, कभी हम लिखेंगे गणपति. अभी ये तो हर शब्द में अलग अलग वर्ड कैरेक्टर्स हैं, कैसे पता चलेगा कितने कैरेक्टर्स हैं वर्ड में? जब आप पढ़ रहे हो तब आप गिन सकते हो, लेकिन आपने पढ़ लिया आपका प्रोग्राम आगे चला गया, आप हर बार कैसे याद रखेंगे कितने कैरेक्टर्स? क्योंकि एक बार पढ़ लिया तो चले गया वो. इसके लिए C++ एक स्पेशल प्रोविजन करता है. कैरेक्टर एरेज जो है वो बहुत स्पेशल होती है. या हाउ विल यू कीप ट्रैक ऑफ हाउ मेनी कैरेक्टर्स आर देयर इन द स्ट्रिंग, बिकॉज डिपेंडिंग अपॉन वेदर आई एंटर दिस इट विल हैव थ्री कैरेक्टर्स, दिस विल हैव थ्री, दिस विल हैव सेवन, दिस विल हैव फाइव. हाउ विल आई नो इन जनरल इफ देयर इज वन स्ट्रिंग कैर एरे समथिंग and something is put there, how will you know how many characters are there? Because you see, you may even want to keep a blank inside, so there is no way you can determine how many characters are there in the string. So for that C++ has a special provision. What C++ says, you want to store in an array, this is the array word, and suppose I am wanting to put this here, in zeroth element you keep I, in first element you keep N, in second element you keep D, in third element you again keep I, in fourth element you keep A. Aapka shabd ho gaya pura, India aa gaya, I N D I A. Ab in fifth element you keep 0.
So this is a special, this zero is not symbol zero. ये नहीं है, ये absolute zero है. इसको लिखते हैं backslash zero. Backslash zero का मतलब है absolute zero value. ASCII code table में 32 space है, 48 zero है, 49 one है. Zero क्या है? कुछ भी नहीं, कोई symbol नहीं zero. So you keep absolute zero value at the end. This is a convention in C++. That means if you want to store characters in an array as a word or any string, whatever character, later on you want to find out how many characters you had put, the convention is whenever you put characters, you should put a backslash zero at the end after you finish. So you will read, let us say INDIA, and you will have to put this backslash zero. Or some input statement will have to put this backslash zero. Something of that sort will have to. What this means is two things. Suppose I, tomorrow I store this word, say you. So abhi how will the word array look like? Kaise dikhegi ye word array? Zeroth element mein kya jayega? Y. First element mein kya jayega? O. Second element mein kya jayega? U. Aur third element mein? Backslash zero. ये हमें लिखना पड़ेगा. अब ये आपने दो चार आ रहे हैं, वर्ड वन, वर्ड टू, वर्ड थ्री, कितनी भी आ रहे हो. अब आपने कभी भी उसमें असेंबल किया है जो भी वर्ड है, लेकिन उसके बाद में प्रोग्राम में किसी भी जगह किसी भी समय आप वो आरे को एग्जामिन कर सकते हैं कि भाई बैकस्लैश जीरो कहाँ आया है. वेर एवर बैकस्लैश जीरो इज, अप टू दैट इज अ वैलिड स्ट्रिंग, बिकॉज बैकस्लैश जीरो इज नॉट अ वैलिड कैरेक्टर इन एनी कैरेक्टर. So this is a convention which C++ follows. All strings in C++ are stored in character arrays, and the last symbol stored inside is always backslash zero to say end of array. It has one implication. If you have declared the array size to be 80, then that means ordinarily you can put 80 symbols inside, 0, 1, 2, 3, 4 up to 79. But then you will not be able to put backslash zero because there is no space. So generally, if you declare an array of size 80, how many characters you can store inside? 79, because 80th place at least must be reserved for backslash zero. If you put 5 characters, no problem. 0, 1, 2, 3, 4, and 5th position you can put backslash. So backslash zero means you have to store one character less, but that is okay. You can always, if you want strictly 80 character string, you declare size of array as 81. Normally no one does that. 80, 100, 256, something you declare. But you know that a single character string should be less than this. Okay. Now, I will give you another problem.
सवाल को पढ़िए पहले, दो शब्द दिए हैं, दो शब्द टाइप किए इनपुट पे, ओके। मान लीजिए दो शब्द जो हैं ये दो शब्द टाइप किए, आपको मालूम नहीं कोई क्या टाइप करेगा, कोई कुछ भी कर सकता है, मैं मेरा नाम लिख सकता हूं, वॉट इज गारंटीड, बट द प्रॉब्लम सेज द टू वर्ड्स आर सेपरेटेड बाय ब्लैंक, यानी जो भी टाइप करेगा एक वर्ड खत्म करने के बाद एक ब्लैंक टाइप करेगा, एग्जैक्टली एक ब्लैंक टाइप करेगा, फिर दूसरा वर्ड टाइप करेगा आफ्टर द सेकेंड वर्ड ब्लैंक इज टाइप, यानी यहां पर भी एक ब्लैंक है, यहां पर भी एक ब्लैंक। तो दो शब्द मैंने टाइप किए हैं, हर शब्द में कितने अक्षर हैं मुझे मालूम नहीं है, जितने भी 5, 10, 15 जो भी हैं, उसके बाद एक ब्लैंक टाइप करूंगा, फिर आई विल टाइप 5, 10 अदर लेटर्स, अनदर वर्ड, आई विल टाइप अ ब्लैंक। योर जॉब, रीड दिस मच पोर्शन, वट एवर इज द फर्स्ट वर्ड, दिस और दिस और दिस, पुट इट इन एन एरे फर्स्ट, एंड सेकेंड वर्ड दिस और दिस और दिस, पुट इट इन द एरे सेकेंड। सिंपल जॉब है, कैसे करेंगे, लेट मी गिव यू सम डिक्लेरेशंस। So I have one array first, another array second. Please understand the algorithm. Algorithm पहले समझिए क्या करना है। आपको गेट कैर से पढ़ाई शुरू करना, पहला कैरेक्टर पढ़ा फर्स्ट के जीरोथ एलिमेंट में डाल दिया, दूसरा पढ़ा फर्स्ट के फर्स्ट एलिमेंट में डाल दिया, सेकेंड एलिमेंट में डाला, थर्ड एलिमेंट में डाला, फोर्थ एलिमेंट में डाला, ब्लैंक आ गई, खत्म हो गया, आप इटरेशन से बाहर निकल आ गए, उस पोजीशन में आपने बैक स्लैश जीरो डालना है अब, क्योंकि तब ये एरे पूरा कैरेक्टर स्ट्रिंग एरे बन जाए। वो करने के बाद एक ही ब्लैंक थी बराबर, अगला कैरेक्टर दूसरे वर्ड में असेंबल करते जाओ, फिर उसके बाद ये जो सेकंड है, सेकंड के जीरोथ एलिमेंट में ये डालोगे W, सेकंड के फर्स्ट एलिमेंट में ये, सेकंड के सेकंड एलिमेंट में ये, थर्ड एलिमेंट में, फोर्थ एलिमेंट में, ब्लैंक आ गई, बाहर आके बैक स्लैश जीरो डाल दिया, चले आए, ठीक है। तो कैसे लिखेंगे प्रोग्राम बताइए, अब यहाँ पर वही जो पहले लिखा था उसी को यूज करते हैं हम लोग, ठीक है। Let us see what this statement will do. I have to write I equal to 0 here. Barabar. While first I plus plus equal to get char. What it will do? Get char will read a character, will assign it to first I. I ki value 0 hai. It will check whether this character was blank. If that was blank, I have to get out. If it is not blank, I have to repeat itself because there is no other body. Next time, I will become 1. Next character will be read in I equal to 1. So I will read it in array first 1. Wo blank hai? Nahi hai. First 2, first 3. Agar ye input diya hai, to kab blank hoga? At what value of I it will be blank? This is I equal to 0. This is 1, 2,
थ्री फोर आई इक्वल टू फाइव ब्लैंक हो जाएगा. सो व्हेन आई कम आउट हियर आई हैव कम आउट बिकॉज आई हैड रिसीव्ड ए ब्लैंक हियर एंड एट दैट टाइम आई वुड हैव रीड दैट एंड पुट इट इन फर्स्ट. सो यू लुक एट हाउ द फर्स्ट हैज बीन असाइंड वैल्यूज. Let us say I have typed hello. Let's execute this program. While I equal to 0, so this is 0th element. First I plus plus get char, it will get me h here. Barabar? And I will become 1. Next again get char, it will get me e. I will become 2. Next it will get me l. I will become 3. Next it will get me another L, I will become 4. Next it will read O, I will become 5. Next it will read this blank. Please note, right now blank is not being checked, it is being assigned to my RL. So yahan pe ek blank chala jayega, fifth element. Iske baad ye check karega, are ye to blank hai, bahar niklo. Lekin nikalne se pehle I ko bada lo, I 6 ho jayega. बराबर. सो जब आप बाहर निकलेंगे आई विल बी इक्वल टू 6. नाउ आई हैव असेंबल्ड ऑल द वर्ड्स बट आई हैव टू पुट ए बैक स्लैश 0 एट द एंड ऑफ द कैरेक्टर थ्रेड. वेयर शुड आई पुट बैक स्लैश 0? आई शुड पुट इट हियर वेयर इट वॉज ब्लैंक बिकॉज दैट इज नॉट पार्ट ऑफ द वर्ड. वर्ड इज फिनिशिंग एच ई एल एल ओ. नाउ आई नो दैट व्हेन आई कम आउट हियर वॉट एवर इज द वैल्यू ऑफ आई इट इज वन मोर then the position where I have to put that backslash 0. So I will say I is equal to I minus 1. Or more importantly, I will say n char 1 is equal to I minus 1, where n char 1 is the length of first word, n char 2 is the length of second word. That is my assumption. So when I assign n char 1 equal to I minus 1, in this case what will be the value of n char? 5. And that is correct. 1, 2, 3, 4, 5. There are 5 characters. N char 1 is 5. But I have to put a backslash 0. So where should I put backslash 0 now? Whatever is the length, since the elements are 0, 1, 2, 3, 4, so 0, 1, 2, 3, n char minus 1 tak to characters aa gaye, n char jo position hai, wahan pe backslash 0 aa jayega. Barabar? Are you sure that I would have assembled this properly? I have assembled first word. Now I want to assemble the second word. Where will I assign the second word? Again I will have to start with I equal to 0 and again do the same thing while this time second I plus plus sorry I'll just come back. Sorry, how, when you are saying get char here, you are reading a character, you don't know what that character is, at which point will you assign backslash 0? Please remember, till you complete this, this is not a single statement, there is actually something, something and body. This is iterating. Only when you finish the iteration, you know that there is a blank. Till then, you don't know. Blank hai ki nahi, pata kaise chalega jab tak pura iteration khatam nahi ho jata. To iteration ke bahar aane ke baad hi aapko pata chalega ki blank aayi thi, isliye bahar aaya. Tab tak kaise pata chalega? To andar kahan assign karenge usko backslash? Kis value pe assign karenge? Kya yahan backslash 0 lagayenge? यहां लगाएंगे?
आपको कैरेक्टर तो हर बार पढ़ते रहना है, आपको यहां बैकस्लैश जीरो लगाना है, लेकिन ये आपको पता कैसे चलेगा? जब तक आप ब्लैंक पढ़ के उसको चेक नहीं कर लेते, और जैसे चेक किया तो आप बाहर आ गए इटरेशन, तो दोनों काम एक साथ नहीं हो सकते, तो चेक करके बाहर आओ या अंदर ही रहो घूमते। सो बैकस्लैश जीरो हैज टू बी डन आफ्टर रीडिंग ऑल द कैरेक्टर्स, इट कैनॉट बी डन इन बिटवीन। ओनली थिंग इज बिकॉज आई इज इंक्रीमेंटेड हियर यू विल कम आउट अर्लियर, you will come out, sorry, when I will be one more than necessary. That is why you have to subtract. Now you can do exactly the same thing here, and this time again say now, n char 2 equal to I minus 1, and second, n char is equal to backslash. So now let me ask you a question. Suppose I have not said read 2 words, but I have said read 5 words, each separated exactly by one blank. Are you not going to write similar statements again and again and again? 5 word bhi padhna ho to ye 5 baar likhenge, 5 array ke naam ho jayenge, first, second, third, fourth, fifth. Phir maine kaha read 10 words, phir se program likhoge. वही चक्कर हो गया, कितने वर्ड्स पढ़ना है एग्जैक्टली मालूम नहीं है। तो हर एक को अलग अलग एरे में स्टोर करने की बजाय अगर मैं 2 डायमेंशनल मैट्रिक्स बना लूं, एक रो में एक वर्ड, दूसरे रो में दूसरा, तीसरे रो में तीसरा, चौथे रो में चौथा, विल इट नॉट बी बेटर? सो लेट अस एक्सटेंड दिस प्रोग्राम नाउ। जरूरी नहीं है, मैं 40 वर्ड स्टोर करना चाहता हूँ, क्योंकि देखिए पहले इसमें प्रॉब्लम क्या था, एक लाइन में ये टाइप किए हैं और ब्लैंक स्पेसेस से अलग अलग किए, एक लाइन में कितने वर्ड ज़्यादा से ज़्यादा टाइप हो सकते हैं? 80 कैरेक्टर की लाइन होती है, अगर आपने एक एक कैरेक्टर का वर्ड टाइप किया तो भी 40 ही करोगे, क्योंकि दोनों तरफ ब्लैंक चाहिए उसको आगे, तो ज़्यादा से ज़्यादा 40 वर्ड दे सकते हो। लेकिन मान लीजिए आपने 40 दिए, आपने एक ही लंबा वर्ड टाइप किया, तो कितने कैरेक्टर का हो सकता है? 80। तो ज़्यादा से ज़्यादा लेंथ एक वर्ड की है 80, मैक्सिमम नंबर ऑफ वर्ड्स आर 40, सो एन एरे ऑफ 40 by 80 इज़ गुड इनफ फॉर मी, आई डोंट नीड एनीथिंग मोर। ओके, हियर वी आर सेइंग नाउ ए प्रॉब्लम इज बीइंग डिफाइंड, रीडिफाइंड अगेन। द प्रॉब्लम इज multiple words are typed in a single line separated by a blank. रीड ऑल ऑफ देम। अब मान लीजिए मैंने जो जो लिखा यहां पे वो ऐसे लिखा, ऐसे लिख, हेलो वर्ल्ड, हाउ आर यू, कितने शब्द हो गए इसमें? 5, 1 2 3 4 5। पहले इसमें 5 लेटर्स है, दूसरे में 5 है, तीसरे में 3 है, 3 है, 3 है, आर्बिट्ररी कुछ भी हो सकता था, देर कुड हैव बीन 10 5 7 वॉट एवर। नाउ आई वॉन्ट यू टू डू द फॉलोइंग, दिस इज योर एरे वर्ड 40 by 80, तो मुझे क्या चाहिए?
वर्ड जीरो जो है यानी जीरो है थ्रो उसकी, उसमें मुझे एच ई एल एल ओ बैकस्लैश जीरो है ना, ये स्ट्रिंग चाहिए। वर्ड का फर्स्ट एलिमेंट रो है, फर्स्ट रो, उसमें मुझे डब्ल्यू ओ आर एल डी बैकस्लैश जीरो। वर्ड का सेकंड एलिमेंट है उसमें एच ओ डब्ल्यू बैकस्लैश जीरो चाहिए। थर्ड एलिमेंट उसमें ए आर यू बैकस्लैश जीरो चाहिए। और फोर्थ एलिमेंट इसमें वाई ओ यू बैकस्लैश जीरो चाहिए। फिफ्थ एलिमेंट में कुछ नहीं चाहिए क्योंकि वहाँ शब्द खत्म है। अब अगर मैं 10 शब्द टाइप करूँ तो आपको 10 एलिमेंट 10 रोज भरना है, 2 शब्द टाइप करो 2 रोज भरना है। तो देखिए पहला प्रॉब्लम था वो स्पेशल केस हो गया, अभी फर्स्ट नेम सेकंड नेम खाली पड़ रहे थे, अभी फर्स्ट सेकंड थर्ड जितने आप चाहो देते जाओ, मैं धनाधन उनको स्टोर करना चाहता। इसका जनरल प्रोग्राम एक्चुअली बहुत ईजी है जितना लगे, जो हमने पहले इटरेशन लिखा था वही लिखना है, लेकिन उसको बार बार रिपीट करना है जब तक पूरे वर्ड खत्म नहीं हो जाते। जब तक पूरे वर्ड खत्म नहीं हो जाते तब तक रिपीट करना। जो बाहर का रिपीटिशन है उसके बारे में हम अलग से सोचें। मान लीजिए मैंने ऐसे लिख दिया यहां पर I have a maximum capacity of 40 words, so I am saying I don't care how much words you type, I will provide for reading 40 words. मेरी तरफ से आप 40 words पढ़ो। तो मैंने बाहर iteration लगा दिया for I equal to 0, I less than 40, I plus plus। यहाँ पे जब भी मैं आऊँगा तो मेरे 40 words पढ़ लिए जाएंगे। अब हर एक word मुझे ith row में पढ़ना है, लेकिन अब जे ये कॉलम जो है जे इक्वल टू जीरो, जे इक्वल टू वन, जे इक्वल टू टू में डालना है मुझे एक एक कैरेक्टर। तो अब मैं क्या करूंगा, अब मैं इसके अंदर एक इटरेशन लगाऊंगा। यहां पे पहले मैं लिखूंगा जे इक्वल टू जीरो, चूंकि मैं डिक्लेयर करना भूल गया था इसलिए यहां जाके जे लिख दूंगा, और फिर यहां पर लिखूंगा वाइल, अब देखिए यहां मैं कुछ अलग कर रहा हूं। इसके अंदर क्या कर रहा हूं, आई एथ रो के जे एथ कॉलम में एक कैरेक्टर पढ़ रहा हूं और उसको चेक कर रहा हूं ब्लैंक है क्या, इंक्रीमेंट नहीं कर रहा हूं मैं आई या जे को कभी, अभी इतना ही किया खाली। तो बताइए कि मैं यहां कब आऊंगा इसके अंदर, अगर जो कैरेक्टर पढ़ा वो अगर ब्लैंक नहीं होगा तो मैं यहां आऊंगा। पहला कैरेक्टर पढ़ूंगा मैं एच, एच चला जाएगा वर्ड जीरो जीरो में, वो ब्लैंक नहीं है इसलिए मैं यहाँ आ गया। अब मैंने एक कैरेक्टर पढ़ा है जो ब्लैंक नहीं है, तो निश्चित है मुझे और आगे पढ़ना है, तो खाली मैं यहाँ पे जे इक्वल टू जे प्लस वन कर दे, यानी जे की वैल्यू जीरो थी, आपने एक पढ़ लिया ब्लैंक नहीं है तो आप यहाँ आ गए, यहाँ आने के बाद जे को बढ़ा दिया आपने, वापिस चले गए, आए तो जीरो ही है अभी, अभी जीरो ही थ्रो में। अगला कैरेक्टर पढ़ोगे आप ई, वो ई भी ब्लैंक नहीं है, ई पढ़ा जाएगा बाहर, अंदर आके आप जे इक्वल टू जे प्लस वन करेंगे, जे टू हो जाएगा, ये इटरेशन चलता जाएगा कब तक, हेलो पूरा नहीं पढ़ ले। हेलो पढ़ने के बाद एक ब्लैंक पढ़ोगे आप, अब ब्लैंक जो पढ़ोगे यहाँ पर तो ये कंडीशन ट्रू नहीं है, आप यहाँ आ जाओगे। इस समय जे की वैल्यू कितनी है, जे की वैल्यू यहाँ पे जीरो थी पहले, ब्लैंक नहीं था तो आपने उसकी वन कर दी, वन पढ़ लिया टू कर दी, टू पढ़ लिया थ्री कर दी, थ्री पढ़ लिया फोर कर दी, फोर पढ़ लिया ब्लैंक नहीं था तो उसकी वैल्यू आपने फाइव करके रखी यहाँ पर, लेकिन जब आप फिफ्थ पढ़ोगे
तो उस समय ब्लैंक हो जाएगा वो, आप बाहर आ जाओगे। यानी जब आप बाहर आए तो जे की वैल्यू कितनी थी, 5, तो जो भी जे की वैल्यू है उसी में आपको बैकस्लैश 0 डालना। तो यहां पे अगर आपने लिख दिया वर्ड आई जे इक्वल टू बैकस्लैश 0, बराबर। अभी इसको एक कम करने की जरूरत नहीं है, पहले जो हमने प्रोग्राम लिखा था उसमें यहां जे प्लस प्लस लिखा था, इसलिए वो एक बढ़ के जा रहा था बाहर। अब यहां बराबर लास्ट वैल्यू पे बाहर आ जाएगा जब ब्लैंक होगी, तो वहां पे आपने 0 कर दिया। तो इसका मतलब ये असेंबल हो गया, ये असेंबल हो गया आपका, तो ये काम हो गया। अब आपको अगला वर्ड लेना है, यानी आई को इंक्रीमेंट करना है, फिर जे को 0 करना है, तो आप यहीं आ गया। अगर यहां पे आ गया तो यहां आने से क्या होगा, ये बाहर का इटरेशन, यहां पे आपने आई 0 से शुरू किया था, अब आई इक्वल टू 1 हो जाएगा। आई इक्वल टू 1 होके क्या होगा, फिर से ये इटरेशन शुरू होगा। आई इक्वल टू 1 में जे इक्वल टू 0 होगा, लेकिन अब की बार में जो शब्द आप पढ़ेंगे वो वर्ड 10 11 12 में जाएगा। नेक्स्ट टाइम में आई इक्वल टू 3 हो जाएगा, 30 31 32 में जाएगा, तो ये सब चलते जाएंगे। इसमें चक्कर यही है कि आपने हेलो वर्ल्ड हाउ आर यू तो कर लिया, लेकिन ये खत्म नहीं हुआ, क्योंकि आपने इसको रोकने के लिए खाली इतना इंतजाम किया कि भैया मेरे को 40 वर्ड पढ़ना। अब देखिए जब आई इक्वल टू 0 1 2 3 4 है तब तक तो ठीक है, आई इक्वल टू 5 हो गया तो अब क्या होगा, सोचिए। यहां पे आ गया, अब आई इक्वल टू 5 हो गया, जे इक्वल टू 0 हुआ, आपने पहला कैरेक्टर पढ़ा। अब वो डिपेंड करता है उसने क्या टाइप किया, यहां पे मान लीजिए उसने ब्लैंक टाइप किया, तो अब वो कैरेक्टर पढ़ोगे, यहां पे लिख दोगे ब्लैंक, बाहर आ जाओगे व्हाइल लूप से, अरे ब्लैंक आ गया तो बैकस्लैश 0 कर दोगे। यानी ये शब्द ऐसा हो गया कि जिसमें वर्ड ही नहीं है, बैकस्लैश 0 पहले ही आ गया, वो इट्स ए नल स्ट्रिंग, इट हैज नो लेटर। बट सपोज दैट फेलो डज नॉट टाइप दैट, दैट फेलो टाइप्स एंटर। सी दिस प्रोग्राम इज फोर्सिंग यू टू टाइप 40 वर्ड्स, आप कुछ भी करो मेरे को 40 वर्ड्स दो जब तक मैं चुप नहीं बैठने वाला, ये भी सही नहीं है। हमने क्या बोला था, मल्टीपल वर्ड्स आर टाइप्ड इन ए सिंगल लाइन, यानी इसका मतलब ये है कि हाउ वर्ल्ड हाउ आर यू के बाद में यहां ब्लैंक देने के बाद में वो एंटर दबाएगा, ऐसा एक्सपेक्टेड है। तो अगर हम प्रॉब्लम को मॉडिफाई करें, दैट प्रॉब्लम इज नाउ इंटरप्रिटेड इज यू आर टाइपिंग वर्ड सेपरेटेड बाय ब्लैंक, आफ्टर द लास्ट वर्ड एंड अ ब्लैंक यू मस्ट प्रेस एंटर, सपोज वी से दैट, ओके। नाउ व्हाट इट मीन्स, I have read a character here. Let me write this j equal to j plus 1 here. When I come here, okay, after the last blank, I would have put this into this array here, u. My enter will come at this point. If I can check for that enter symbol and say enter आ गया, बस करो। How can I do that? हाँ, backslash n, लेकिन कहाँ check करूँ, किसको check करूँ? मैंने जो पढ़ा है उसको तो assemble कर लिया मैं, अभी कोई character ही नहीं मेरे पास check करने के लिए। You think about this problem. I will write a program. I would like you to take that program down and analyze it at home. You understand the problem? वर्ड्स हम बराबर असेंबल कर रहे हैं सब, लेकिन ये जो प्रोग्राम है 40 वर्ड्स पड़ेगा। हमारा प्रॉब्लम है कि एक लाइन में सेपरेटेड बाय ब्लैंक लिखा है, हमने इतना भी मान लिया कि आखिरी वर्ड के बाद में कोई एक ब्लैंक देगा जबरदस्ती, लेकिन जब भी वो एंटर टाइप करेगा तो टर्मिनेट हो जाना चाहिए प्रोग्राम, प्रोग्राम में बाहर आ जाना चाहिए, वो हम कैसे करेंगे? तो मैं अभी ये तो समझ गए प्रोग्राम कैसे, ईजी है, 5 हो वर्ड्स, 10 हो, कितने भी आप असेंबल कर सकते हो, लेकिन आपको एक लाइन में जितने वर्ड्स है उतने असेंबल करना है, देन यू हैव टू स्टॉप। सो आई एम राइटिंग ए प्रोग्राम, रीड दैट केयरफुली एंड ट्राई टू राइट दैट प्रोग्राम
यूजिंग सम अदर लॉजिक, कोई दूसरा लॉजिक लगा के आप उसी प्रोग्राम को लिखने की कोशिश की। प्रॉब्लम समझ गए आप? मैं टाइप कर रहा हूँ वर्ड्स, एक एक ब्लैंक डाल रहा हूँ, उसके बाद जब भी मैं एंटर दबाऊँ तो मैं चाहता हूँ आप समझ लें भाई मेरे वर्ड्स हो गए, मैं बोर हो गया अभी और वर्ड्स मुझे नहीं टाइप करने। तो जब भी मैं ख़त्म हो जाऊँगा जितने भी वर्ड्स किए आपने उतने रख लें और मुझे नंबर बता दें। तो एक नंबर वर्ड्स करके कोई एक वेरिएबल होगा, उसको आप इंक्रीमेंट करते जाए। वो सिंपल है, जो भी वैल्यू आई की होगी उतने वर्ड्स हैं। आई ज़ीरो था, फिर वन होगा, फिर टू होगा, फिर थ्री होगा, तो 0, 1, 2, 3, 4 तक है, यानी 5 वर्ड्स पढ़ लिए आपने। लेकिन ये आपको आखिरी में छापना, और जितने वर्ड्स आपने पढ़े उतने छापना है। तो कैसा करेंगे? लिख लिया, बचा होगा तो बाद में लिख लीजिए, देख लेते पहले। ये वही वर्ड्स 40/80 है, यहाँ पे n वर्ड्स एक नया वेरिएबल लगा दिया, टोटल कितने वर्ड्स हमने पढ़े वो बता रख लिया, i और j वेरिएबल। अब इसको मैं थोड़ा अलग ढंग से लिखा, इसमें i इक्वल टू 0 किया, पहला कैरेक्टर पढ़ लिया। अब मुझे मालूम है कि पहला कैरेक्टर जो है वो नॉन ब्लैंक कैरेक्टर होगा, वर्ड का पहला h तो आएगा, इतना तो हमने बोल दिया है प्रॉब्लम में।
क्या ये न्यू लाइन कैरेक्टर है? नहीं है तो हम ये करेंगे, जब भी ये न्यू लाइन कैरेक्टर होगा हम बाहर आ जाएंगे। इसका मतलब इस लाइन लिखते समय जहाँ पे भी हम लोग न्यू लाइन कैरेक्टर टाइप करेंगे तो हमारा प्रोग्राम बाहर आ जाएगा, हम एक एक कैरेक्टर पढ़ते जाएंगे, अगर वो कैरेक्टर न्यू लाइन हुआ तो बाहर आ जाएगा, इतना गारंटी। अब न्यू लाइन कैरेक्टर कब आ सकता है? एक शब्द, किसी भी शब्द के बाद एक ब्लैंक आएगी, उसके बाद ही न्यू लाइन कैरेक्टर आएगा, ये हमारा स्पेसिफिकेशन है। तो पहला कैरेक्टर तो ब्लैंक नहीं होगा, लेकिन ये हमारा व्हाइल लूप है जनरल, तो यहाँ लिख दिया भाई। अब इसके यहाँ अंदर आ गए, यहाँ पे अंदर आए तो एक्स क्या है? कोई तो भी वैलिड कैरेक्टर है, लेकिन पहली बार आएंगे तो वैलिड कैरेक्टर, बाद में आएंगे तो ब्लैंक भी हो सकता है। तो यहाँ पे जे इक्वल टू जीरो रखते हैं, पहला जो कैरेक्टर है उसको व्हाइल एक्स नॉट इक्वल टू ब्लैंक से चेक करेंगे। एक्स पढ़ लिया है हमने, अब एक्स कैरेक्टर न्यू लाइन नहीं था, क्या वो ब्लैंक है? अगर ब्लैंक नहीं है तो करंट शब्द में हमें डालना है उसको, करंट शब्द है आई इक्वल टू जीरो, और करंट उसका अक्षर जो है जे इक्वल टू जीरो। तो जो भी एक्स पढ़ा हमने, अगर वो ब्लैंक नहीं है तो वो वर्ड आई जे में डाल दिया, उसके बाद जे बढ़ा लिया, यानी हम ये असेंबल कर रहे हैं, जे जीरो था, एच उसमें डाल दिया, जे को वन कर दिया। जे को वन करने के बाद में नया कैरेक्टर पढ़ा, वो एक्स में पढ़ा। तो अभी ये जो है नेक्स्ट कैरेक्टर ई, ये वर्ड में नहीं गया, ये एक्स में है। तो हर बार जो एक्स में जो भी कैरेक्टर होगा उसको हम एग्जामिन करते जाएंगे क्या कैरेक्टर। तो सेकंड कैरेक्टर ई आ जाएगा, यहाँ पे वापिस जाएंगे, इज एक्स नॉट इक्वल टू ब्लैंक? यस इट इज नॉट इक्वल टू ब्लैंक। अंदर आके ई को असाइन कर दिया, अगला कैरेक्टर पढ़ा, पढ़ते जाएंगे ई एल एल ओ, अभी कहीं तो भी यहाँ पे ब्लैंक आ जाएगा एल ओ के बाद। तो जब भी वो जे इक्वल टू जे प्लस वन में जब ये ब्लैंक आएगा तो हम यहाँ आ जाएंगे, उस समय जे की वैल्यू क्या होगी? जीरो वन टू थ्री फोर एंड फाइव। जे की वैल्यू जब फाइव होगी, फिफ्थ कैरेक्टर हमने पढ़ा वो ब्लैंक निकला, फिफ्थ नहीं सिक्स्थ कैरेक्टर एक्चुअली, फिफ्थ एलिमेंट, तो जे की वैल्यू फाइव है। तो वहां पे ब्लैंक की जगह हमें बैकस्लैश जीरो डालना है, वर्ड आई जे इक्वल टू बैकस्लैश जीरो कर दिया, ये वर्ड हो गया पूरा। अब अगला वर्ड असेंबल करने ऊपर जाना है हमें, तो आई इक्वल टू आई प्लस वन कर दिया तो हम यहां पे आ गए। यहां पे जो पहला कैरेक्टर है वो अभी हमने पढ़ा नहीं है, जिस तरह से हमने इस फाइल के पहले एक कैरेक्टर पढ़ा था उसी तरह से हम एक और कैरेक्टर पढ़ लेते हैं यहां पे, एक्स इक्वल टू गेट कैर, ये नए वर्ड का पहला कैरेक्टर होगा। जब हम यहां जाएंगे वापिस जाएंगे यहां पे, जो पहला कैरेक्टर होगा इसमें आता जाएगा, इसमें आता जाएगा, इसमें आता जाएगा, ब्लैंक होता जाएगा। लेकिन जब आखिरी वर्ड पढ़ लिया जाएगा आर यू ब्लैंक, तो ये ब्लैंक आने से यहां तक तो हमने कर लिया, अब अगला कैरेक्टर जो पढ़ेंगे वो एंटर होगा। जब मैं यहां से जाऊंगा तो बोला एक्स तो बैकस्लैश एन है, बैकस्लैश एन यानी कुछ मत करो, निकल आओ बाहर। उस समय जो भी वैल्यू आई की होगी उतने वर्ड हमने पढ़े, क्योंकि आई की वैल्यू जो हो जाएगी फाइव हो जाएगी, और एलिमेंट जीरो वन टू थ्री फोर में हमने वर्ड्स रखे हैं, फाइव इज द नंबर ऑफ वर्ड्स। यू गेट दिस लॉजिक? इजंट इट वेरी सिंपल एंड एलिगेंट? यू कैन रीड एज मेनी वर्ड्स एज यू वॉन्ट टिल समबडी हिट्स एंटर। नाउ आई विल लीव यू विथ वन मोर फूड फॉर थॉट। रियल लाइफ में जो वर्ड्स लिखेंगे लाइन पे वो एक एक ब्लैंक नहीं डालेंगे, कभी गलती से दो ब्लैंक डाल दिए। तो अभी आपको एक सेंटेंस देता हूं, इस प्रोग्राम को ऐसा बनाइए कि वो सेंटेंस भी पढ़ लिया जाए। वो सेंटेंस ऐसा होगा, हेलो ब्लैंक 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 वर्ल्ड ब्लैंक हाउ ब्लैंक ब्लैंक आर ब्लैंक यू ब्लैंक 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 एंटर। एंड इफ यू सॉल्व दिस प्रॉब्लम, सॉल्व अनदर वन, ब्लैंक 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 हेलो, व्हाट यू आर टेलिंग मी दैट आई कैन एंटर एनी नंबर ऑफ वर्ड्स इन अ लाइन सेपरेटेड बाय ब्लैंक। नाउ व्हाई शुड आई प्रिंट ओनली वन ब्लैंक? इट इज माय वे ऑफ टाइपिंग। नाउ यू सी द प्रॉब्लम इज सिमिलर, देर आर वर्ड्स सेपरेटेड बाय ब्लैंक्स, द रिजल्ट इज ऑल्सो टू बी सिमिलर, यू हैव टू असेंबल दीज वर्ड्स इन वर्ड्स 40 बाय 80 सेपरेट रोज।
बट द वर्क इज हार्डर, देयर कुड बी एनी नंबर ऑफ ब्लैक्स. अब आपको थोड़ा सोचना पड़ेगा, अभी तक आपका लॉजिक बिल्कुल सही चल रहा था. एक ब्लैंक आ गई, वर्ड खत्म हो गया, दूसरा वर्ड, एंड ऑफ लाइन आ गया, सब वर्ड्स खत्म हो गए. अभी यहां पे भरोसा नहीं कब एंड ऑफ लाइन आए, भरोसा नहीं कब तक ब्लैंक आए. एक थर्ड पॉसिबिलिटी बताता हूं आपको छकाने के लिए. ब्लैंक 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 ब्लैंक, निकालो वर्ड, है नहीं कोई वर्ड. यू शुड बी एबल टू रिपोर्ट जीरो वर्ड्स. अनदर पॉसिबिलिटी, रिटर्न ही दबा दिया मैंने शुरू में, ब्लैंक भी नहीं दिया आपको. आपका प्रोग्राम हर हालत में चलना चाहिए, समझ गए. अब ये प्रोग्राम लिखने की कोशिश कीजिए, और इस बार प्लीज कोशिश सच में कीजिए, कोलैबोरेटिव कोशिश कीजिए. ये कोई एग्जाम नहीं है, चार लोग मिलकर ट्राई कीजिए, प्रोग्राम लिखिए, उसको एग्जीक्यूट कीजिए एक दो कंडीशन देके. ऐसे पांचों वर्ड लिखना जरूरी, दो वर्ड ले लीजिए, कोई भी सैंपल ले लीजिए, चलता है कि नहीं देखिए, सोचिए उसके बारे में, दोस्तों को पूछिए, और कुछ भी करके कंसिडर दिस टू बी अ कलेक्टिव एक्सरसाइज. ट्राई इट योर सेल्फ हार्ड, टेक एनीबडीज हेल्प, बट यू मस्ट अंडरस्टैंड व्हाट इज हैपनिंग एंड नाउ रिजॉल्व दिस प्रॉब्लम. ओके, विल सी देयर.